आज विश्व श्रवण दिवस श्रवण शक्ति आमपाई केते गुरुत्वपूर्ण से सचेतन कराइबा पई प्रति वर्ष मार्च 3 तारिख को अंतर्जातीय श्रवण दिवस भाव में पालन करा जाए। ए अवसर में भुवनेश्वर ट्रैफिक पुलिस स्टेशन रे ट्रैफिक कर्मचारी श्रवण परीक्षा करा जायछि। सबुबले शब्द प्रदूषण घेरे रहउतबा ट्रैफिक कर्मचारी श्रवण परीक्षा करा जिबा सहित सचेतन रहिबा पई परामर्श दिया जायछि। किछि समस्या थिले तार निराकरण पई मध्ये कुहा जायछि। आमर मूल लक्ष्य हूँ जेहेतु ट्रैफिक माने आमको सब सेफ कर आम जीवन को रक्षा कर गोटे छोट उद्यम कर कानटा केते सेफ अच्छी से भी जानी ना तो सेटा आम जनइया चाहूँ से सब ऑडियो एक्सपोजर होगी साउंड एक्सपोजर होगी कानटा प्रकृति ठीक अच्छी ना किसी इम्पेयरमेंट अच्छी जदि अच्छी से कौन प्रतिकार नवा दरकार से आम गोटे सचेतना दिवस पालन करने आज ये ट्राफिक मान एकत्रित कर वर्ल्ड हियरिंग डे पालन करा मार्च 3 को ये दिन एक्चुअली कमिशनर साहब निर्देश गोटे अरेंजमेंट कलु निर्देश सहित कोलाबोरेशन एक्चुअली स्क्रीनिंग टेस्ट कर ट्रैफिक पुलिस पर्सनल आप जानते बेसी प्रोन टू साउंड नॉइज पॉल्यूशन से आवर्स टुगेदर जेहेतु रोड रोचन सब पॉल्यूशन शिकार रोचन से पॉल्यूशन को टेस्ट में कान हियरिंग लॉस केते कौन गोटे स्क्रीनिंग टेस्ट कर कोलाबोरेशन आज 200 रू ऊर्ध्व ट्रैफिक पुलिस कान टेस्ट करा एक्चुअली केते हियरलेस कौन लॉस ये देखिए।